हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो आज मैं लेके आई हूँ आप लोग के लिए एक न्यू वीडियो, जिसमें आप देख सकते हो ये अदरक है। और हम सोच रहे होंगे कि इस अदरक का हम क्या करने वाले हैं। तो हम इसे चाय वाय में नहीं डालने वाले हैं। अदरक बहुत ही ज़्यादा कम रेट हो गया है इस टाइम पे। तो आप देख सकते हो, ये मैंने इसको धो के अच्छे से छील के और छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इस तरीके से 1 इंच के समथिंग आप इसे कट कर लें। उसके बाद हम इसका क्या करेंगे ना, नींबू डालेंगे गाइस इसके अंदर। हल्का सा नींबू निचोड़ेंगे। हम एक जार ले लेंगे, जार के अंदर सारे अदरक के कटे हुए पीसीस को डाल देंगे। उसके बाद हमने कुछ नींबू कट कर लिया है, फिर उसमें भरने के बाद नींबू को इसके अंदर निचोड़ेंगे। आप देख सकते हो, मैं सारे जो ये अदरक है ना, इसके अंदर जार के अंदर भर रही हूँ। तो ये देखो भर चुका है। उसके बाद हमने इसके अंदर डाल दिया नींबू। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हम टेस्ट को बढ़ाने वाला है, वो है नमक। तो गाइस, ये हम क्या बना रहे हैं, ये बना रहे हैं हम अदरक का अचार। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। जैसा कि आपको पता है, बाहर सर्दी हो रही है, मौसम भी बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे अप डाउन हो रहा है। तो आप देख सकते हो, आप बड़े लोग हो तो थोड़ा बहुत खाना खाने के साथ हल्का सा अदरक का अचार खा सकते हो। इससे आपकी खांसी वगैरह दूर हो जाएगी गाइस। बाय बाय।